हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ब्रदर्स एजुकेशन अब के चैनल BEH क्लासेस पर। दोस्तों, तो अपन डिस्कस करने वाले हैं 12 दिसंबर की जो फोर्थ शिफ्ट हुई है आज, जिसमें जो लैब नंबर है 319 की बात करने वाले हैं। जो 4 से 5 वाली शिफ्ट थी उसमें मैं आपके साथ पूरी डिस्कशन करना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, जिस भी हमारे स्टूडेंट से बात हुई, तो सबसे बड़ी बात यह है कि जो मटेरियल था वो डिट्टो कॉपी छप के आया है। मैं उस मटेरियल की कॉपी आपके साथ शेयर करूंगा, उस बच्चे की आपके साथ बात शेयर करूंगा, आपके साथ उसके मैसेजेस शेयर करूंगा। तो सबसे बड़ी बात तो यही हुई कि जो मटेरियल है वो हूबहू कॉपी हुआ है। ध्यान रखिएगा इस बात को। तो जो भी मटेरियल आपके पास हमने सेंड किया है उसको बारी बारी कर लें, ठीक है। और लैब नंबर जो 319 है उसकी जो मैं बात करूं, उसमें कीबोर्ड कई डेल के हैं और कई हार्ड प्रेस हो रहे हैं और कीबोर्ड्स में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। बच्चों ने कोई लैब 319 का सुन रहा है या वीडियो को देख रहा है तो इस बात पे थोड़ी सी कमेंट बॉक्स में चर्चा करें कि ये बात बिल्कुल सही है या नहीं, कि बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम आई है। उन्होंने इन्विजिलेटर से बोला कि कीबोर्ड्स वगैरह चेंज हो सकते हैं तो कर दो, तो कीबोर्ड चेंज नहीं हुए। उनका कहना ये है, कह रहे हैं एग्ज़ाम बिल्कुल इजी था, कोई ऐसा कुछ नहीं था, हार्ड वाली बात नहीं थी। कहने का मतलब जो टॉपिक था वो टीचर कॉम्पिटेंसी से स्टार्ट हो रहा था, अरिथमेटिक वाला जो हमने आपको टॉपिक भेजा हुआ था उसकी पिक मैं आपको शेयर करूँगा, ठीक है। तो आगे यदि मैं थोड़ा सा बढ़ूँ आपके साथ, तो प्रैक्टिस के लिए सिंपल सी बात है कि वर्ड जो हैं वो एवरेज आ रहे हैं भाई, छोटे वर्ड नहीं आ रहे हैं। कई शिफ्ट्स में बड़े बड़े वर्ड्स आ रहे हैं और छोटे वर्ड्स नहीं आ रहे हैं, कई में नॉर्मल आ रहे हैं। प्रैक्टिस जितनी जल्दी आप पहुंच जाओगे लैब में, उतनी जल्दी आप नोटपैड पे जाके अपना हाथ साफ कर सकते हो, जितनी जल्दी पहुंचोगे। ये बात तो क्लियर है। काफ़ी जो मैंने आपको रिव्यू दिए हैं उसमें काफ़ी बातें ये डिस्कस हो चुकी हैं। अब स्ट्रेंथ की बात करें, ये भी काफ़ी बार डिस्कस हो चुका है। लैब 319 का पहली बार आया तो 10 से 12 बच्चे एक लैब में पहुंच रहे हैं। तो एक बात और बता दूं मैं कि इस 5 पैराग्राफ आए थे। 5 पैराग्राफ की वो लीगल पेज A3 साइज पे जो हर बार आ रहा है वही आ रहा है। इसमें 5 पैराग्राफ आए थे। बच्चे नर्वस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, आपको नर्वस नहीं होना। एक बच्चा अभी बात कर रहा था तो वो कह रहा है सर मेरे 42 की स्पीड आती थी घर पे और वहाँ पे 30 की स्पीड आई है, 31 की स्पीड आई है। तो भाई मुझे नहीं समझ आ रही है ऐसा क्यों हो रहा है और तुम क्यों घबरा रहे हो या कुछ भी है, तो घबराओ मत। सबसे पहली बात तो ठीक है, बिल्कुल आसान सी चीज़ें हो रही हैं, आप उसे इजी वे में लेके चलिए। अगली बात को मैं लेके चलता हूँ। तो नेक्स्ट बात मैं ये कहता हूँ कि जो डबल स्पेस के लिए बच्चों के डाउट्स आ रहे हैं, भाई वो डबल स्पेस वहाँ पे दिख रहा है कि आपको डबल स्पेस कहाँ पे देना है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। माहौल बहुत अच्छा है लैब्स का, सारे जो इन्विजिलेटर्स हैं बहुत बात सुनने वाले हैं, सारी की सारी, बिल्कुल दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं आपको रिकॉर्डिंग भी शेयर करूंगा मैं आपके साथ। अब मैं आपको दिखाता हूं कि जो चैट सेक्शन में यदि मैं बात करूं आपके साथ, ये चंडीगढ़ एडमिन के जो स्टूडेंट्स हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कह रहे हैं कि टेस्ट वाज इजी, लेकिन हमारी लैब जो है कीबोर्ड ख़राब था बहुत ज़्यादा। लैब 219 में है, तो मैंने इनको बोला कि फ्री हो तो कॉल कर लेना। तो ये कह रहे हैं भाई कि ये जो पैराग्राफ है ये हूबहू आया था, परंतु जो स्टार्टिंग थी वो यहाँ इसमें 5 पैरे हैं तो दूसरे पैरे को पहला पैरा बना दिया गया था। हो सके तो मैं इसकी, ये देखो आपके सामने है, ये वाला सेम था, ठीक है। तो ये वाला पैराग्राफ जो है वो आपके एग्ज़ाम में आया था। बस इसमें ये फ़र्क था कि इस पैराग्राफ को इन्होंने लास्ट में कर दिया था और मैं आपसे बात करूं तो इस पैराग्राफ को स्टार्ट कर दिया था। यहाँ से पैराग्राफ स्टार्ट था, 1 नंबर पैरा ये था, फिर ये 2 नंबर, ये 3 नंबर, ये 4 नंबर, और वो जो फर्स्ट वाला था ये पहले लास्ट पे कर दिया था, ठीक है। तो ये हूबहू सेम टू सेम यही आया है जो बच्चों का कहना है। मैं आपको रिकॉर्डिंग भी सुनाने वाला हूँ, आप रिकॉर्डिंग भी सुन सकते हैं, ठीक है। हेलो। हेलो, हाँ जी। हाँ जी सर, आपका एग्जाम था ना फॉर लास्ट सर शिफ्ट मेरा में, वो सब फोर्थ शिफ्ट में था सर। कैसा हुआ? मेरा तो इतना ठीक नहीं हुआ लेकिन इजी था सर। अच्छा अच्छा, लैब कौन सी थी आपकी? मेरी 319 थी। अच्छा अच्छा, और कीबोर्ड वगैरह कैसे हैं लैब 319 में? कीबोर्ड बेकार है सर, मतलब पेपर तो बहुत इजी आया था। अच्छा, एग्जाम इजी था। हाँ, और पता और कौन सा आया था? इसमें टॉपिक आपने ग्रुप में सेंड नहीं किया था एक जैसे ना आपने 15 मार्च वाला एक शेयर किया था
टीचर कॉम्पिटेंसी वाला। कौन सा? टीचर कॉम्पिटेंसी वाला। अच्छा अच्छा पूरा मेरा पैराग्राफ वही था, पूरा का पूरा A to Z। अच्छा अच्छा। मतलब उसमें ना 5 पैराग्राफ थे ना, तो इनका आपने सेंड किया था ना, वो सेकंड पैरा के बीच में से कहीं से स्टार्ट होता था, वो बोला था। अच्छा अच्छा। और उसके बाद सारा सेम था। पर वो कीबोर्ड बहुत ज्यादा बेकार है सर वहाँ पे। कौन सी कंपनी के थे कीबोर्ड? डेल के हैं सर। अच्छा, डेल के ही हैं क्या? हाँ मतलब सर उस लैब में तो मतलब ना 3-4 जनों को प्रॉब्लम आई थी वो चीज। अच्छा तो हमने कहा था कि चेंज करवा दो, तो कह रहे कि चेंज नहीं होंगे, बस के हार्ड प्रेस है। तो हार्ड प्रेस भी ऐसा था कि दो वीडियो टाइप वो प्रेस करना पड़ता था। अच्छा अच्छा। और है ही था। लेंथी वर्ड थे क्या? नहीं, अरे सर आपने ना ग्रुप में सेंड किया हुआ है, बोला पूरा का पूरा सेम वही है। अच्छा अच्छा। अरिथमेटिक से स्टार्ट है वो। अच्छा अच्छा, अरिथमेटिक से स्टार्ट है क्या? मैं आपको फोटो भेज देता हूँ, वो लिंक से आपने पहले सेंड किया था ना, हाँ सेम वही हाँ। पैराग्राफ आएगा। अच्छा अच्छा। और इसमें आपके प्रैक्टिस वगैरह कैसे की थी? मैंने प्रैक्टिस की थी, मतलब 3-4 वेबसाइट से की थी, मतलब 8 महीने हो गए थे। मेरी 45 की स्पीड थी सर। अच्छा अच्छा। नहीं, वहाँ पे अपनी लैब में उन्होंने प्रैक्टिस करने के लिए क्या ऑप्शन दिया हुआ था आपको? मतलब हम गए थे तो 20 मिनट दे दिए थे हमें, अच्छा। कीबोर्ड चेक कर लो, ये वो चेक कर लो। हमने तो कीबोर्ड पहले तो कीबोर्ड नोट कराया पैड है। पे? हाँ नोट पैड पे। अच्छा अच्छा। तो कीबोर्ड चेक किए थे, उनको बता दिया कि कीबोर्ड खराब है, तो इन्विजिलेटर है वो कह रहे कि ऐसी इसी पे होएगा, हार्ड टेस्ट कर लो। अच्छा अच्छा। तो फिर और टेस्ट स्ट्रेंथ वगैरह कितनी थी? वही 10-12 बच्चे थे हर लैब में। अच्छा अच्छा अच्छा, इतने ही थे क्या? हाँ 10-12 ही थे। हम्म। मतलब इतना वो नहीं है, खुले खुले बैठे थे बच्चे। अच्छा अच्छा, वही चार अगर पैरा आया होगा पूरा, 4 पैरे होंगे बीच में। 5 पैराग्राफ थे सर। अच्छा, 5 थे क्या? हाँ ठीक है। वही लीगल पेज पे आया होगा A3 पे। हाँ उसी पे था। अरे सर वही कह रहा हूँ, जो आपने वो वाला सेंड किया था ना, हाँ हाँ सेम वही था। जो हमें टाइम दिया 2 मिनट पढ़ने का। हाँ। सबको तो मैंने वो पढ़ा था, वो पूरा सेम था। वो तो जो सा वो आपने सेंड किया था ना, वो मैंने कम से कम ना 50 बार किया होगा, 50 मुझे याद था। लेकिन सारा कीबोर्ड ऐसा आया कि मैं वहां तक पहुंच नहीं पाया। अच्छा, मेरी कितना? 45 स्पीड थी, और वहाँ पे मेरे कितने 1550 स्टॉप। अच्छा, 1550 की स्टॉक हुएंगे आपके? हाँ हाँ। अच्छा, और अगर नर्वस वगैरह हो गए थे या और कोई चक्कर हो गया? कीबोर्ड चाहिए होता ना मेरे 2300 अगर कम से कम ही मेरे 2300 होते। किस्मत खराब। अच्छा, ये चक्कर हो गया है। हाँ पर वही कह रहा हूँ ना कि जिसने वो मैंने सबसे जो मेरे फ्रेंड्स है ना, मैंने सबको वो भेज दिया था भाई ये आया है, और अगर किस्मत सही हुई ना, अगर कुछ लैब में ना आया तो बड़ी आराम से होगा। अच्छा अच्छा। और सुबह भी किसी शिफ्ट को वो वाला वही सेम आया था, मेरे फ्रेंड था, तो उनको भी कोई सेम आया था। अच्छा अच्छा अच्छा। और टीचर कॉम्पिटेंसी करके है कोई पैराग्राफ। 15 मार्क्स को वही आया था। मैं पढ़ता पढ़ता हूँ। बस बाकी वैसे तो इजी था सिस्टम, है ना? हाँ सर सिंपल है, वो मतलब उससे आपके पढ़ा भी जाता है आराम से। उसमें दिक्कत होगी। केस भी पता लग जाती है कि हाँ कहाँ डबल स्पेस दी हुई है, अच्छा। बड़ा क्लियर है। और वो भी है। आपको मैं सेंड कर देता हूँ।